सब्सक्राइब करें आवाज नेशनल न्यूज और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए ताकि हमारे अपडेट सबसे पहले आपको मिले। कुछ नहीं, क्या कहूँगा मैं, कुछ नहीं कहूँगा मैं। इनका हाथ देख रहा हूँ, बोल रहे हैं इस कैमरे में देखो, अच्छा है एक एक्टर के लिए। मतलब मैं नॉमिनेट हूँ एक कैटेगरी में, और डिजिटल कंटेंट की पहुँच बहुत बड़ी हुई है हिंदुस्तान में, लोग देख रहे हैं, तो ये अच्छा है। टैलेंट को बहुत मौका मिल रहा है, अभी जितने भी अच्छे एक्टर हैं वो खाली नहीं है, सिर्फ जो वेब सीरीज़ की बदौलत। तो अच्छा अच्छा दौर है एक्ट्रेस के लिए, स्टोरी टेलर के लिए। यू नो डेफिनेटली वन ऑफ द मोस्ट आई वुड से क्रेडिबल अवार्ड शोज, सो यू आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू सी कि किस किसने अच्छा परफॉर्म किया और किसकी परफॉर्मेंस को लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। यार मोर ऑफन द नॉट अवार्ड्स मायने रखते हैं, स्पेशली इफ उनकी इतनी क्रेडिबिलिटी हो। एंड क्या होता है, आप जितनी मेहनत करते हैं बहुत ही कुछ तरीक़ों से आपको उसका वापस ग्रेटिफिकेशन मिलता है। ऑफ कोर्स वन इज़ ऑडियंस लव, विच इज़ यू नो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, देन कम्स अवार्ड्स, देन कम्स अप्रिसिएशन फ्रॉम योर यू नो कॉलीग्स इन द फ्रेटर्निटी। सो या आई मीन सिर्फ कुछ तीन चार माध्यम से ही आपको पता लग पाता है कि आप अच्छा काम कर रहे हैं। डेफिनेटली अवार्ड इज़ वन ऑफ देम। ये आईडियल अवार्ड्स के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। सीक्रेट गेम्स इज नॉमिनेटेड, आई थिंक लास्ट ईयर सीक्रेट गेम्स वन एन अवार्ड फॉर बेस्ट सीरीज, सो ऑब्वियसली आई एम वेरी एक्साइटेड। इट्स माई फर्स्ट टाइम, आई वॉज इन देयर लास्ट ईयर, या बहुत एक्साइटेड हूँ। थैंक यू। दिया राजवीर ब्यूटिफुल, इट्स द फर्स्ट टाइम आई एम वेयरिंग हर एंड आई थिंक इट्स प्रीटी कूल फंकी। I'm working on two films right now. I cannot tell you which ones those are, but you will know very soon. Very very soon you'll know which films. नहीं फिल्म की बात हो रही है, सिर्फ मेरी बात नहीं हो रही है। फिल्म बहुत अच्छी है, I've seen the film, I'm part of it. I'm very very proud of it. I think it's one of the most special films that I've done, and I just can't wait for people to watch it. मिलने दो यार, क्यों नजर लगा रहे हो? No, things that you can't help, that you can't do anything about, you should not take pressure about them. It's a producer's call. But I'm very happy with the film. As I said, Made in China is a film that I'm really really proud of. As you'll watch it, you'll know what I'm saying. It's a very funny. It's got a lot of soul in it. It's a great story to be told. So I'm very happy for our film and House Film 4 also. I'm all my good wishes are with them, and Akshay sir, I'm a big fan as well. एक अच्छा platform है, digital content और actors जो यहाँ पर इस platform पर काम करते हैं, उन्हें encourage करने का, acknowledge करने का, और उनके अच्छे काम को writing, direction, shows सबको और ज़्यादा encouragement देकर सहारने का। Thank you. I'm wearing Swati Singh. This is not a tour outfit. No, I can do a. Where do you want me to do it? I'm very excited. I'm glad that people who've worked in the web sphere, the OTT sphere, are being celebrated in this way. They've all worked hard. It's an opportunity to tell all kinds of alternate stories that otherwise you wouldn't be able to hear and you wouldn't be able to watch. It's an opportunity for talents that would otherwise be undiscovered to be discovered. I love it.
Awards, matlab, if you win, it feels good. But apart from that, awards shows in general are creating competition in a place where you should ideally be free from competition. You should ideally just be struggling to fail bigger and better instead of being worried about failing. So it's tricky. It feels good to win, but I also believe that everybody nominated today are like so good and so talented, and I'm glad to be here amongst them. I'm very excited. International awards, international nomination. So I was excited. Does it also mean a lot for Indian originals to get such nominations? I think so. I think the reason we've not been nominated for so many years probably because our TV content wasn't really at par. But I think with the digital platforms, we are making such good content and series and whatever, TV. So I'm sure this is just the beginning. I'm sure every year we would get more and more nominations. As an actor, what do you think? Bahut zyada. And मुझे News 18 IREEL Awards बहुत ही पसंद है because they are very intermittent setting. काफ़ी लोगों से मुलाकातें होती हैं, बातचीत होती है और सारे contemporaries हैं तो सब लोग एक दूसरे के लिए cheer up कर रहे होते हैं तो I find them very interesting. काफ़ी ज़्यादा है यार, जब आप बहुत शिद्दत से काम करते हैं और उसको अगर recognize किया जाता है तो obviously it's very very heartwarming and it's a special moment. And now I understand it even better. And हमारे कुछ shows जिसमें हम लोग part रहे हैं, we are so they have been appreciated so much and given so much love, and they are nominated. So yeah, that's a very exciting feeling. Beautiful film. और मुझे ऐसा लगता है कि हमारे इंडिया से बहुत सारे सूरत फिल्में अभी जो है वो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ तो काफी सारे फिल्में हम ऑस्कर के लिए भेजें. बात ये है कि शायद हम लोग के लाइफ में इतना टाइम नहीं होता है टू वॉच ऑल ऑफ देम बट रेकमेंडेशंस दैट्स व्हाट वी लुक फॉरवर्ड टू सो आई थिंक दैट्स व्हाट इट्स ऑल अबाउट. ये पहली दफ़ा है जब मैं ये अवार्ड फंक्शन अटेंड कर रहा हूँ. आई कुडंट अटेंड इट इन द प्रीवियस सीजन्स ऑफ इट सो वेरी एक्साइटेड. आई रियली वांट टू नो व्हाट्स गोइंग ऑन द इनसाइड एंड आई वांट टू एक्सपीरियंस दिस. And I want to congratulate everybody that they are acknowledging and celebrating web content, OTT performers, makers. It's great. And Pratik is the producer and co-writer, and three of us have acted in it. हमारे generation के लोग आजकल ज़्यादा online ही देखते हैं. बहुत कम ही सुनते हैं कि film देखने जा रहे हैं बाहर. तो ज़्यादातर लोग online ही सब कुछ देख लेते हैं. जो काम होता है वो भी आपस में WhatsApp पर और mails पे share हो जाता है. So I think online. डेफिनेटली दैट्स अ लॉट ऑफ एक्साइटमेंट. बहुत सारी एक्साइटमेंट है बिकॉज IREEL अवार्ड्स अपने तीसरे साल में और बहुत ज़रूरी है ऐसे अवार्ड्स होना बिकॉज इतना कॉन्टेंट बनता है वेब पर. सो इट्स वेरी नाइस दैट यू नो एक्टर्स, शो मेकर्स, कॉन्टेंट रनर्स, प्रोड्यूसर्स हु पुट इन सो मच एफर्ट बिहाइंड सच लवली सीरीज यू नो दे गेट फेलिसिटेटेड. एंड ऑफकोर्स एज एन ऑडियंस, मैं भी एक ऑडियंस हूँ, मुझे भी पता चलता है कि कौन से अच्छे शोज़ हैं क्योंकि आप नॉमिनेशन देखते हैं, आप अवार्डीज़ को देखते हैं, तब आपका वो देखने का मन करता है. या मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ बिकॉज आई एम ऑल्सो नॉमिनेटेड इन वन कैटेगरी विच इज़ बेस्ट एक्टर कॉमेडी. सो फॉर एन एक्टर टू बी नॉमिनेटेड इन अ बेस्ट एक्टर कैटेगरी और क्या चाहिए. अवार्ड मिलेगा नहीं पता है बट मिल जाए तो और सोने में सुहागा है. सो आई एम क्वाइट एक्साइटेड, थोड़ा नर्वस भी हूँ. सो आई हैव रीजन्स टू बी एक्साइटेड. मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ. मैं नॉमिनेटेड हूँ, अपना ऑफिस शो नॉमिनेटेड है. So I think it's a show that's just come out, so everybody's aware of it. Hamara second season bhi aa gaya hai. So what a wonderful way to kind of be recognized for it. I'm very excited about this. It's excitement is not the right word because of the nature of the show that I worked on. You know, it's a very intense show, an intense experience to make and I believe to watch. I'm happy that people are engaging with the show. That people are watching it, that people are responding to it. At the same time, I'm very sad that the show still has relevance and that it can be also slightly heartbreaking.
very, very excited. Aam Aadmi Family ko, nominate kiya hai mujhe in the best supporting actor category. And hamare liye bahut badi baat hai that ek chota sa show jo recognize hokar nomination ki had tak aa gaya hai. So I think season 3 aaya hai, so I think it's pretty well done. We've done a good job. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. बहुत एक्साइटेड हूँ. अवार्ड फंक्शंस तो हमेशा अच्छे के मज़ा ही आता है उसमें, और मैं देने जा रहा हूँ अवार्ड तो मुझे बहुत खुशी है इस बात. मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. पिछली बार मेरा मिस हो गया था अवार्ड फंक्शन, मैं ट्रैवल कर रहा था अपनी एक फिल्म के लिए, तो अभी मौका मिला है, मैं यहाँ पर हूँ, बहुत खुश हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है कि मुझे बुलाया गया है. और जिस तरह के अवार्ड्स आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और स्पेसिफिकली जो OTT प्लेटफॉर्म पे सीरीज़ आ रही हैं या फिल्म्स रिलीज़ हो रही हैं, उन एक्टर्स के लिए भी जो बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हैं और अब कंटेंट वाइज वो आ रहे हैं, उनको मौका मिल रहा है अपनी बात कहने का, अच्छी परफॉर्मेंसेज देखने को मिल रही हैं. मैं अभी वही बता रहा था कि मैं आज के अवार्ड फंक्शन पर आने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मैं आज नॉमिनेटेड हूँ, और बस वही मेरे लिए बहुत एक्साइटमेंट की बात है, क्योंकि मैं नॉर्मली नॉमिनेटेड नहीं होता, तो आज मैं नॉमिनेटेड हूँ तो बहुत खुशी की बात है. जी हाँ, हाँ जी यार, एक्सपीरियंस तो हमेशा की तरह बड़ा मज़ेदार रहा. मिर्ज़ापुर के साथ बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, लोगों को जितना देखने में मज़ा आता है लेकिन शूट करना काफ़ी मुश्किल होता है, वो काफ़ी हेक्टिक होता है. बट हाँ, सेकेंड सीज़न हम लोगों ने शूट कंप्लीट कर लिया है उसका, सो होपफुली आप लोगों तक जल्दी पहुंच पाएगा. एंड गुड फन मैन, गुड गुड, इंटेंस बट गुड.